आणि जळगाव वनविभागाची वाघाचे नष्ट जळगाव पुणे ग्राहक अधिकारी कस्टम जळगाव यांना मिळालेल्या गुप्त माहितीनुसार वनविभागाच्या पशु क्रमांक एक मध्ये सेनाच्या कातड्याचा व्यापार करणाऱ्या सहा आरोपींना अटक करण्यात आली आहे फटकेतील व्यक्ती महिला आणि चार पुरुष आहेत जे महाराष्ट्र आणि मध्य प्रदेशचे रहिवासी आहेत कि वाघिणीची कातडी दोन ते तीन महिन्यांपूर्वीची असून त्याचे कोट्यवधी रुपयांची उलाढाल होत असल्याचे सांगण्यात येत आहे कारण त्याची किंमत वनविभागाचे अधिकारी ठेवत आहेत हे मिश्रित लेदर हैदराबादला पाठवण्यात येणार असल्याचे वनविभागाच्या अधिकाऱ्याने सांगितले या आरोपींचा इतिहास आधीच आहे हे कायदेशीर होऊ द्या अधिकाऱ्याच्या म्हणण्यानुसार हे देखील मोठे रॅकेट असू शकते आणि यामध्ये आणखी अनेकांना अटक होण्याची शक्यता आहे चामडे हे चामडे कोणाला विकणार होते त्यांनाही अटक करावी लागेल उद्या या आरोपींना न्यायालयात हजर केले जाणार आहे

कस्टम्स डिपार्टमेंट पुणे कस्टम्स डिपार्टमेंट नागपुर ये दोनों साथ में एक ऑपरेशन किया है तो कल सुबह लगभग साढ़े आठ बजे मुर्शिदाबाद टोल नाका पे उन्होंने एक ऑपरेशन करके छः अक्टूस को उनका कस्टडी में लिया है तो उन्होंने चेकिंग में पता चला उनका पास एक टाइगर का स्किन था कुल्ली रेड टाइगर का स्किन था तो वो इन्फॉर्मेशन हमें उन्होंने शेयर किया है फिर हमारा बनाओ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उनका साथ कोऑर्डिनेट करके हमें इन्वेस्टिगेशन चालू किया इन्वेस्टिगेशन में पता चला है टोटल छः आरोपी हमारे कस्टडी में था छः में से दो है और फोर जेंट उसमें से चार लोग यहाँ मुक्त नगर यहाँ पे मुक्त नगर में एक गांव को बॉर्डर मध्य प्रदेश महाराष्ट्र बॉर्डर था बिलोंग करते वो लोग और एक अहमदनगर और दूसरा दूसरा आदमी आरोपी बिलोंग करता भोपाल सो तो जब उनका इन्वेस्टिगेशन किए थे हमें पता चला वो शिकारी लगभग दो तीन महीने पहले हुआ करते समर टाइम में हुआ करते सो तो रिल इन्वेस्टिगेशन में जो हमें पता चला वो समर मंथ में हुआ तो मध्य प्रदेश बॉर्डर पर फिर हमें उनको अरेस्ट किया छः लोग को अरेस्ट किया अभी आ, तो हमारा फॉरेस्ट कस्टिडी भी है वो तो. लोग तो आगे हमें ये इन्वेस्टिगेशन में पता चलेगा वो स्किन टाइगर स्किन जो हमने पकड़ा कस्टम्स डिपार्टमेंट का साथ वो किसको भेजने वाला था और कहाँ से उन्होंने शिकारी करके उसको लेके आया ये हमारा इन्वेस्टिगेशन में पता चलेगा और साथ साथ में जो टाइगर स्किन हमें मिला उसका ऑथेंटिसिटी वो सच में टाइगर स्किन है क्या वो चेक करने के लिए हम हैदराबाद में सेलुलर मॉलिकुलर बायोलॉजी लैब है उसको भेजना पड़ेगा और इसका इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हमारा स्किन कंसरवेटर ऑफ फॉरेस्ट उमेशदार है वो आगे इसको इन्वेस्टिगेशन करेगा हम मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इसमें साथ में कोऑर्डिनेट करके कर रहे हैं बस मतलब ऐसा अभी तक ओपन केस है इन्वेस्टिगेशन चालू अभी तक ज्यादा हमें और टोटल छः लोग हैं इसमें दो महिला है और लोग पुरुष हिस्ट्री देखा जाए तो उनका एक हिस्ट्री है उनका जो मेन मेन्यूज है उनका तो इसकी पहले फॉरेस्ट ऑफेंस का हिस्ट्री है करके इनिशियल रिपोर्ट में पता चला लेकिन उसका डिटेल इन्वेस्टिगेशन होने के बाद ही पता चलेगा बाकी इंवॉल्वमेंट क्या था कि तस्करी में उनका इंवॉल्वमेंट था इसकी पहले तो ज्यादा डिटेल इन्वेस्टिगेशन होने के बाद के पता चलेगा कौन सा तो। वाला तो। हाँ वो तो नॉर्मली तो मार्केट वैल्यू तो हमें पता नहीं हम तो हमें तो भी नहीं करते रीज़न ये होता है यूजली जब स्किन का वैल्यू हमें क्या तो, वो तो एक मोटिवेशन होता है तो बहुत सारा गाइडलाइंस है तो नॉर्म्स भी है कभी महंगा ही है महंगा ही आवाज जनतेचा न्यूज करिता कलीम पायलट भुसावळ